गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडेज़ टॉपिक इज सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कर्ड. इट मीन्स इन अ सेंटेंस इफ द सब्जेक्ट इज सिंगुलर द वर्ब शुड बी सिंगुलर एंड इफ द सब्जेक्ट इज प्लूरल द वर्ब शुड बी प्लूरल. स्टूडेंट्स वर्ब इफ व्हेन वी टॉक अबाउट वर्ब इट मीन्स दैट मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब. Okay, students, for example, let's see, main verbs we are having, run, be, play, go, come, and so on, बहुत सारी हैं हमारे पास, और इनको हम action words भी बोलते हैं, ठीक है students, and they are having three forms, and next, when we talk about helping verbs, these are is, are, am, has, have, had, and so on, and you know which one is singular and which one is plural. Okay students, so next when we talk about the subject, it means the doer of the action. You know ki sentence mein kaam karne wala kaun hai ya fir the thing we are talking about. Ki sentence mein hum kis ki baat kar rahe hain. Let's see the example. Mohan plays with his friends. तो यहाँ पे एक्शन जो है वो क्या हो रहा है, दैट इज़ ऑफ प्लेइंग, ठीक है, तो दैट इज़ वर्ब, एंड हु इज़ डूइंग दिस वन एक्शन, दैट इज़ मोहन, सो मोहन इज़ द सब्जेक्ट. नेक्स्ट, राजेश लिव्स इन अमेरिका, तो हु इज़ लिविंग, दैट इज़ ये जो लिविंग का काम है वो कौन कर रहा है, राजेश, तो राजेश इज़ द सब्जेक्ट एंड दिस वन इज़ द वर्ब. नेक्स्ट, द स्काई इज़ ब्लू. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे एक्शन तो कुछ नहीं हो रहा, यस यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब का यूज़ हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स, और जो सेंटेंस में किसकी बात हो रही है, दैट इज़ स्काई की, ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्काई जो है वो फिर हमारा क्या होगा, सब्जेक्ट. सो द स्काई इज़ द सब्जेक्ट एंड अकॉर्डिंग टू दिस वन वी शैल अप्लाई इज़. क्लियर स्टूडेंट्स, so that is about the subject or verb. Next students, we move further, that the rule or the this what does this topic, that is subject verb conquered, say that if the subject is singular the verb should be singular. Jaise Radha dash me, तो अब यहाँ पे आपको हेल्प और हेल्प्स मिल रहा है, तो विच वन इज़ टू बी अप्लाइड. ये स्टूडेंट्स आई वन पॉइंट आई वांट टू क्लियर ओवर हियर कि जब आपको फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ईएस लगा मिलता है तो दैट मीन्स ये आप लगाते हो तो इट मीन्स द वर्ब बिकम्स सिंगुलर. ओके स्टूडेंट्स, तो अब क्योंकि यहाँ पे राधा सिंगल है, द सब्जेक्ट इज सिंगुलर, सो वी शैल अप्लाई helps, that is singular helping verb or singular main verb. Okay students, next, she dash a letter, so what to come, write or writes, so she is singular, so we have to apply singular verb, that is writes. My aunt dash going to market, ab yahan pe aapko helping verbs mil rahe hain, that is or are, to subject is singular, that is my aunt, so we have to apply is. Next, if the subject is plural, so the verb should be plural. For example, Radha and Rani dash to my house, and you have been asked given options, that is come or comes, so what to come, yes that is come, because subject is plural, doer of the action, that is plural, Radha or Rani. Clear students? Next, we dash him, options are love or loves, yes what to come, yes singular verb, because subject is plural, so we have to apply plural verb, that is love, so we love him. Okay students, so this one is very easy, that the subject verb conquered means if the subject is singular the verb should be singular and if the subject is plural the verb should be plural.
बट स्टूडेंट्स वेयर द प्रॉब्लम वी फाइंड. ठीक है स्टूडेंट्स, कई बार हमें पता ही नहीं चलता कि जो सब्जेक्ट है दैट इज सिंगुलर और प्लूरल. सो हाउ वी कैन अप्लाई द सिंगुलर और प्लूरल वर्ब. ओके स्टूडेंट्स, तो टू सॉर्ट आउट दिस प्रॉब्लम वी शैल डिस्कस सम रूल्स ऑन द बेसिस ऑफ विच वी कैन डिसाइड whether the subject is singular or plural and which verb we have to apply, that is singular or plural. So let's see the first one. Students, if two or more singular subject are joined by and, so in that case we have to apply plural verb. Let's see one example over here. Raj and Rani dash clever. So what to come? Yes, are. Because Raj or Rani, two persons we are talking about. तो हमारा जो subject है वो plural है. तो the subject is plural. तो verb we have to apply plural. Next, he and I dash happy. What to come? Yes, students, we have to see कि he जो है वो एक अलग person है, यानी कि ये third person की बात हो रही है, और I जो मैं अपने लिए use कर रही हूँ, तो दो different persons के बारे में ये बात हो रही है, तो that we have to apply plural verb, that is were. Clear, students? So next three, if two different nouns are joined by and they refer to the same person, so the verb should be singular. चलो इसको एक example से समझते हैं students. Let's see this one. The coach and captain dash arrived. What to come over here? Has or have? Students, has हम singular subject के लिए use करते हैं और have हम plural subjects के लिए use करते हैं, you know well. तो अब what to come over here? Yes students, we get confused ना, कि हम हमें देखने में ये लगता है कि coach और captain जो है दो अलग अलग persons हैं, but no students, coach और captain यहाँ पे एक ही person के लिए use हुआ है. ठीक है students, the coach and captain has arrived. Clear students? अब आप you can ask me कि मैम हमें कैसे पता चलेगा कि these are two different persons. ठीक है students? तो what to solution of this problem? Students, अब अगर and के बाद after and if you see the articles a, an or the, तो you can decide कि जो टू persons की बात और टू subjects की बात हो रही है, they are two different persons. ठीक है, जैसे for example, see the example this one. The coach, मैं वही same sentence I am taking, the coach and the captain dash arrived. ठीक है students, अब यहाँ पे noun से पहले दोनों जो nouns के जो पहले है वो the का use हुआ है. ठीक है, और see this one, and के बाद noun जो use हो रहा है उसके साथ here the आ रहा है, यहाँ पे जो था the नहीं था. ठीक है, अब यहाँ पे जो the आ रहा है तो we can say that these two persons are different. ठीक है, तो these are two different persons, so जो subject है वो हमारा जो है वो plural बन जाएगा. तो if the subject is plural, so we have to apply plural verb, that is have. So the coach and the captain have arrived. Okay students, आपने बस ये ध्यान में रखना है कि अगर and के बाद कोई भी article use हो रहा है a, an और the, तो जो subject है वो plural बनेगा. ठीक है students, clear? Okay, come to the next one example. See this one. Rice and fish dash my favorite dish. What to come? Is or are? अब students यहाँ पे फिर आप confuse हो जाओगे कि rice and fish, तो these are two different things.
बट स्टूडेंट्स अगर हम लें इन दोनों को तो हम राइस एंड फिश डैश माय फेवरेट डिश, ठीक है, तो मतलब ये एक ही आइडिया को एक्सप्रेस कर रहे हैं कि मेरी जो फेवरेट डिश कौन सी है वो राइस एंड फिश, ठीक है। तो इस केस में ये दोनों जो है वो एक सिंगल नाउन ही शो किए जाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो राइस एंड फिश इज़ माय फेवरेट डिश, ठीक है स्टूडेंट्स। इफ़ टू डिफरेंट सिंगुलर नाउन्स एक्सप्रेस वन आइडिया, दैट रूल वी हैव टू फॉलो ओवर हेयर, कि फिर इन दैट केस जो वर्ब है वो सिंगुलर जो है यूज़ होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। जैसे आप, क्योंकि ये डिश के लिए यूज़ हो रहा है ना, तो जैसे आप बोलते हो कि मैं राइस एंड फिश, आप इकट्ठे इनको खाओगे तभी वो आपकी फेवरेट डिश बन रही है, ठीक है। इन सेम केस ब्रेड एंड बटर डैश वेरी टेस्टी, ठीक है। तो ब्रेड एंड बटर क्या आएगा, इज और आर। तो जब हम खाएंगे दोनों को इकट्ठा तभी हमें पता चलेगा कि वो बहुत टेस्टी है, ठीक है। जब तो दैट इज़ ब्रेड एंड बटर इज वेरी टेस्टी। द हॉर्स एंड कैरिज डैश एट द डोर, तो व्हाट टू कम, दीज आर टू सिंगुलर नाउन्स जॉइन बाय एंड, ठीक है स्टूडेंट्स। तो और वैसे भी आपको यहाँ पे द तो दिख नहीं रहा, ठीक है। तो व्हाट टू कम ओवर हेयर इज द हॉर्स एंड कैरिज इज एट द डोर, क्योंकि कैरिज के साथ ही डोर जो है वो टाई होगा और हॉर्स जो है वो कैरिज के साथ टाई होगा, ठीक है। तो इज एट द डोर, ये देखने में हमें लग रहे हैं बट थोड़ा सा आपको अपनी सेंस का यूज़ करना पड़ेगा। ओके स्टूडेंट्स, लेट्स सी द नेक्स्ट वन, वन ऑफ एक्सप्रेशन, ये आप बहुत बार देखोगे अपने सब्जेक्ट में यूज़ हो रहा है। तो दैट इज़ फॉलोड बाय सिंगुलर वर्ब, आप जब भी आप इस एक्सप्रेशन को देखोगे आप जो है सिंगुलर वर्ब अप्लाई करोगे। लेट्स सी द एग्जांपल्स, वन ऑफ माय अंकल्स डैश जंपिंग इज और आर, व्हाट टू कम, यस दैट इज़ बिकॉज वन ऑफ यू आर सीइंग, सो अप्लाई ओवर हेयर सिंगुलर वर्ब। और वन थिंग यू शुड कीप इन माइंड स्टूडेंट्स, कि जब भी वन ऑफ का आप यूज़ कर रहे हो तो उसके बाद जो भी आप नाउन का यूज़ कर रहे हो या प्रोनाउन का यूज़ कर रहे हो दैट शुड बी प्लूरल, ओके स्टूडेंट्स, क्योंकि राइटिंग सेक्शन में आप ये मिस्टेक्स जो है वो इस तरह की मिस्टेक्स आप करते हो। नेक्स्ट, वन ऑफ डैश, सॉरी, वन ऑफ द स्टूडेंट्स डैश सिलेक्टेड, तो व्हाट टू कम, वन ऑफ द स्टूडेंट्स वॉज सिलेक्टेड। ये स्टूडेंट्स यहाँ पे मैंने ये बताया कि वन ऑफ के बाद आपका नाउन भी हो सकता है और प्रोनाउन भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे वन ऑफ माय अंकल्स, तो ये आपका नाउन यूज़ हुआ है, ठीक है। और वन ऑफ माय, अगर मैं बोलती हूँ अस, वन ऑफ अस, तो ये मैंने प्रोनाउन का यूज़ किया, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट, सी दीज थ्री सेंटेंसेस एंड यू टेल मी विच वन इज करेक्ट। One of the player was rejected, one of the players was rejected, or one of the players were rejected. So, which one is correct? Yes, students, this one is correct because one of expression का use हो रहा है, so one of the player, आपको पता है यहाँ पे plural आना चाहिए था, और अगर third में plural लगाया भी है तो उन्होंने helping verb की mistake कर दी यहाँ पे, क्योंकि one of use हो रहा है तो was should come, ठीक है। so this one is the correct sentence, one of the players was rejected। let's come to the next one students, अगर आपको sentence में ये words दिखते हैं जैसे anybody, someone, everyone, each, no one, nobody, everybody, every, तो आप जो है these words are to be followed by singular verb, आपने इनके साथ singular verb का use करना है। let's see the examples, each book dash written in English, तो what to come, was or were, yes was, each आप देख रहे हो each word तो singular verb, each book was written in English। next, each of these boys is criminal,
everyone dash done his or her duty. Students, everyone में हमें नहीं पता वो his or her, इसलिए हमने his का भी use कर सकते हैं और her का भी यहाँ पे. अब यहाँ पे what to come, has or have. Yes, everyone, तो singular subject, so singular verb, that is has. Someone, अब someone, क्योंकि मैंने आपको बताया ये इन वर्ड्स के साथ सीधा, आप स्टूडेंट जब भी इन वर्ड्स को देखते हो, इन वर्ड्स को, तो आपको इनके साथ सिंगुलर वर्ब का ही यूज़ करना है. सो नेक्स्ट स्टूडेंट्स, देयर आर सम अदर रूल्स वी शुड डिस्कस इन नेक्स्ट वीडियो.